अगर आप पहली बार बिल्ली रखना चाहते हैं तो बहुत से लोगों के दिमाग में यही सवाल होता है कि एक बिल्ली रखनी चाहिए या दो। तो चलिए आज इसी को डिस्कस करते हैं। अगर आप किटन्स रखना चाहते हैं तो मेरी क्लियर एडवाइस है कि 2 किटन्स रखें। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि हम हर समय किटन के साथ न खेल सकते हैं न ही उसे एंटरटेन कर सकते हैं। ऐसी सिचुएशन में अगर किटन अकेली हो तो वह बोर्ड भी हो सकती है और मेंटली डिस्टर्ब भी हो सकती है, लेकिन अगर उसके साथ एक पार्टनर हो तो वह अपने पार्टनर के साथ खुद ही बिजी रहेगी और आपको भी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका पर्पस ब्रीडिंग है और आप किटन्स चाहते हैं तो फिर एक मेल और एक फीमेल रखें, लेकिन दोनों एक ही घर या एक ही फैमिली से ना हो। अगर आपके पेरेंट्स सिर्फ एक किटन की ही अनुमति दे रहे हैं तो एक ही रखें, एक्सपेंसेस भी कम होंगे। बाद में अगर पॉसिबल हो तो दूसरा किटन ले आइए, लेकिन अगर आप फाइनेंशियली और प्रैक्टिकली 2 रख सकते हैं तो 2 रखना ज्यादा बेहतर।